हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको सिखाने वाले हैं यूनिकॉर्न के अंदर सेल्फ स्टार्टर के प्रॉब्लम को किस तरीके से चेक करें। सो आप देख रहे हैं एस एडवाइस। मेरा नाम है समीर। सो लेट्स स्टार्ट इट। सब्सक्राइब कीजिए एस एडवाइस चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दीजिए हमारे मैकेनिकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। तो सबसे पहले आपको सेल्फ को चेक करने के लिए आपकी बाइक को ऑन करना होगा। उसके बाद अगर से आपकी बाइक में किल स्विच है तो उसको ऑन कर लें। उसके बाद में आपको सेल्फ के बटन पर दबाते ही आपको इस तरीके का साउंड आएगा किट किट करने का। तो आप देख सकते हैं बैटरी से पावर भी कंज्यूम हो रहा है, न्यूट्रल लाइट जो है वो डल हो रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, इसका जो फॉल्ट चेक करने के लिए आपको ओपन करनी होगी सीट को। उसके बाद में आपको यूनिकॉर्न के अंदर राइट साइड की शील्ड को ओपन करनी पड़ेगी। तो चलिए अब हम ओपन कर लेते हैं। सीट को ओपन करने के लिए आपको चाहिए आपकी बाइक की चाबी। उस चाबी से सीट के लॉक को ओपन कर सीट को ओपन कर लें। सीट को ओपन करने के बाद में इसकी रेड शीट की शील्ड को ओपन कर लें। तो सिंपली आपको तीनों स्क्रू ओपन करने पड़ेंगे, ये वाला स्क्रू और ये वाला स्क्रू और इस नीचे वाला स्क्रू, तीनों स्क्रू को ओपन कर लें आप। तो उसके लिए आपको शार्प स्कूटर की मदद से तीनों स्क्रू को ओपन कर लें, ईजिली ओपन हो जाएंगे। इसी तरह से वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को आपके फ्रेंड्स पे शेयर कर दीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। तो स्क्रू को भी ओपन कर शील्ड को ओपन कर लें। मैं शील्ड को इस तरीके से निकाल रहा हूँ, अदरवाइज़ क्योंकि आपको अलग तरह से निकालना होगा। मेरी जो शील्ड है वो टूटी हुई है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है हमारा सेल्फ स्टार्टर। तो सेल्फ स्टार्टर को चेक करना होगा आपको। इस किट किट करने का आवाज़ आता है। तो सेल्फ स्टार्ट को चेक करने के लिए यहाँ पे जो आपको गैप नज़र आ रही है दो वायरों के बीच में, तो उस गैप में आपको स्क्रूड्राइवर को लगाना होगा इस तरीके से। अगर से आपका सेल्फ स्टार्टर अगर से गया हुआ है तो ये जो है डायरेक्ट होकर आपकी बाइक को स्टार्ट कर देगा। तो अगर से वो अच्छा है तो आपकी बाइक स्टार्ट होने वाली नहीं है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हमारी बाइक भी जो है वो स्टार्ट हो नहीं रही है। इस वजह से इसका जो फॉल्ट है वो दूसरा है, सेल्फ मोटर का फॉल्ट है ये। जैसे कि आप देख सकते हैं, सेल्फ मोटर के अंदर आपको कार्बन बुशेस आते हैं। उस बुशेस की जाने की वजह से आपको सेल्फ जो है आपकी बाइक स्टार्ट होती नहीं है। तो यूनिकॉर्न के अंदर ज़्यादातर आपका जो कार्बन बुशेस हैं वो बहुत जल्दी चले आते हैं। तो इसका वीडियो आपको मैं कल दे दूँगा इस कार्बन बुशेस का। तो एंड आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो इस वीडियो को खूब लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई भी सवाल रहता तो मुझे कमेंट कर दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, खुदा हाफिज़।